goods given in charity, goods given in charity, ₹2,000. Goods distributed as free sample, goods distributed as free sample, ₹4,000. Yes. Yes, first point, what has given? Bought goods from Mohan, list price 10,000, means MRP is 10,000 and 15% trade discount. Earlier we have seen trade discount is deducted at the time of purchase or sale. जब भी अपन परचेज करते हैं या सेल करते हैं उस समय ये डिस्काउंट को माइनस कर देते हैं। लिस्ट प्राइस 10,000, ट्रेड डिस्काउंट कितना? ट्रेड डिस्काउंट 15%, 15% ऑफ 10,000 लेस 1500 इज 8,500, नेट परचेज प्राइस इज 8,500, इज इट क्लियर? Goods purchased from Mohan, there are two accounts. One is purchase, another is Mohan. Purchase and Mohan. Purchase is nominal account, Mohan is personal. Purchase, nominal account rule says, debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. Then purchase account is to be debited or credited. It is your expense or income. Why it is to be debited? It is expense because this goods is to be sold out in near future. Near future means less than an accounting year. यानी अपने जो परचेज किया वो हमारा गुड्स है जिसमें हमारी ट्रेड है, ट्रेडिंग है हमारी, और जिसको हमें रिटेन नहीं करना है, एज अर्ली एज पॉसिबल हमें इसको सेल करना है. मींस गुड्स हैज बीन परचेज्ड फॉर द रीसेल एंड टू बी सोल्ड इन नेक्स्ट फ्यू डेज. क्लियर? देन इट इज आवर एक्सपेंस. एक्सपेंस देन नॉमिनल अकाउंट रूल सेज debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. Then purchase debit. Mohan, personal account. Personal account. Then his personal account rule says debit the receiver, credit the giver. Then his receiver or the giver, Mohan. Giver is to be credited. Then journal entry is purchases account debit. Format बनाना अपने register में, जल्दी से format खींच लो. Scale और register से फटाफट, scale pencil से जल्दी से register में अपना एक format बना लो, draw कर लो जल्दी से. जल्दी से format बना लो ताकि साथ साथ बना ले अपन जल्दी. मैं थोड़ा सा इसको चेंज कर रहा हूँ कैमरे को, क्योंकि वो इधर साइड अलग पड़ रही है.
So how are you, Scriv? Yes. कर लिया, ड्रॉ कर लिया अपना फॉर्मेट? आवाज आ रही है सबको? ओके, परचेज अकाउंट डेबिट एंड मोहन इज गिवन टू मोहन अमाउंट रुपीज 8,500. नाउ मोहन इज क्रेडिटर ऑफ रुपीज 8,500 एंड व्हाट इज गिवन सैटरडे अकाउंट बाय paying cash at 4% discount. अब मोहन को पेमेंट किया 4% discount. Now at the time of payment received or made, discount is allowed which is called cash discount. Then second, now there are three accounts, Mohan, cash and discount. Mohan is personal account, cash is real, discount is nominal. Now Mohan is creditor of rupees 8,500, but we are paying 4% less. We are paying less, and this type of discount is discount received. This is our income or expense if we are paying less income than credit. Nominal account rule says direct all expenses and losses, credit all incomes and gains. Credit. Cash comes in or goes out when it is paid to Mohan. Goes out means credit. Mohan is receiver, debit. Then Mohan debit 8,500 cash. First 4% of 8,500%, 340 is credited to discount. क्या 8,160 कैश गोज आउट. नाउ जनरल एंट्री इज मोहन अकाउंट डेबिट टू कैश टू डिस्काउंट 8,500 इज डेबिट इन क्रेडिट 8,160 एंड 340. नेक्स्ट bought goods for cash, list price 50,000, 20% trade discount. First you have to calculate the purchase price. List price means MRP is 50,000, less 20% from it, that is net MRP, net price 50,000 less 20%, 10,000, that is transaction price. Purchase price 40,000. अब अपन कैश पे कर रहे हैं इमीडिएट, तो कितना और लेस हो गया 5%. 5% ऑफ 40,000, दैट इज डिस्काउंट 2,000. परचेज थ्री अकाउंट, परचेज कैश एंड डिस्काउंट. परचेज इज नॉमिनल, कैश इज रियल, discount is also nominal. Purchase account debit expense है कितना 40,000. Cash real account goes out. How much cash is going? 38,000. Credit. And we are paying 2,000 rupees less. That is our income or expense. Then journal entry is purchases account debit to cash or to discount 40,000, 38, 2,000. Sold goods for cash, list price 20,000. Goods sold for cash 20,000. 10% trade discount, 3% cash discount. Now there are three accounts, cash, discount and sales. Sales is nominal, discount is nominal,
cash is real. First, MRP is 20,000, less VAT discount. VAT discount is 10%. Less, अब डिस्काउंट कितना आएगा? डिस्काउंट इज 3%. 540 इज डिस्काउंट. फर्स्ट सेल्स इज आवर एक्स इनकम, देन क्रेडिट अमाउंट पेज 18,000. डिस्काउंट वी आर रिसीविंग रिसीविंग 540 लेस, दैट्स आवर एक्सपेंस और इनकम. Expense debit 540 expense and cash comes in remaining amount 17,460. Then entry is cash account debit, discount account debit to sales 18,540 and 17,000. देखो एक बार क्लियर है यहां. कौन से वाली? सबसे पहले 20,000 एमआरपी, ट्रेड डिस्काउंट लेस कितना है? ट्रेड डिस्काउंट 10%. ये हो गया नेट सेल्स. अब जो कैश डिस्काउंट है वो किस पे देंगे? नेट अमाउंट पर. नेट अमाउंट है 18,000, इसका 3% 540 डिस्काउंट, ठीक है. अब देखो तीन अकाउंट कैश डिस्काउंटेड सेल्स, सेल्स आवर इनकम, नॉमिनल अकाउंट सेल्स, डेबिट ऑन एक्सपेंसेस एंड लॉसेस, क्रेडिट ऑन इनकम्स एंड गेन्स. क्रेडिट सेल्स 18,000. We are receiving less amount 540. That is our expense. Expense to be debited. And cash comes in remaining 17,460. Clear hai baat? अब देखो नेक्स्ट क्या है. नेक्स्ट गुड्स गिवन इन चैरिटी, गुड्स गिवन इन चैरिटी, देन फिफ्थ टू अकाउंट्स आर देयर, चैरिटी एंड गुड्स मीन्स अर्लियर विच वी हैव परचेज्ड. यानी दो अकाउंट हो गया, एक परचेज और एक चैरिटी. चैरिटी इज योर एक्सपेंस और इनकम. नॉमिनल अकाउंट एक्सपेंस शुड बी डेबिटेड. गुड्स परचेज अर्लियर विच वी हैव परचेज, दैट वॉज अवर एक्सपेंस. जब अपन ने परचेज किया तो ये क्या था? हमारे लिए एक्सपेंस. जो अपन ने पहले एक्सपेंस किया था अब वो दूसरे एक्सपेंसेस में कन्वर्ट हो रहा है. अपन ने गुड्स परचेज किया, एक्सपेंस. अब वो कौन से एक्सपेंस में कन्वर्ट हो रहा है? चैरिटी. तो उतने से परचेज कम, यानी जो पहले एक्सपेंस माना था वो कन्वर्ट किस में हो रहा है? चैरिटी में. तो पहले वाले एक्सपेंसेस को कम करना है तो परचेज कम हो जाएगा. जब परचेज हुआ तो अपन ने क्या किया? डेबिट. अब परचेज को अगर कैंसिल करना तो क्या करें? क्रेडिट. देन दैट्स टू बी क्रेडिटेड. देखो क्लियर है ये बात? मैं ये कह रहा हूं कि जब आपने गुड्स परचेज किया तो आपने किस मोटिव से परचेज किया? वापस सेल करना है, और सेल करेंगे तो पैसा आ जाएगा. अगर 10,000 का गुड्स परचेज किया, अगर नो प्रॉफिट नो लॉस भी है तो हम 10,000 में तो सेल करते ही. अब अपन ने 10,000 के गुड्स में से 2,000 का गुड्स दान में दे दिया, चैरिटी में दे दिया,
तो अपना जो एक्सपेंस अपन ने चैरिटी में, तो पहले परचेज डेबिट हो रहा था, तो अब चैरिटी को डेबिट कर दिया अपन ने परचेज में से निकाल के, तो परचेज कम हो गया, यानी वो पहले वाला एक्सपेंसेस डिक्रीज, एक नया एक्सपेंस क्रिएट यानी चैरिटी, ठीक है। तो एंट्री बन जाएगी चैरिटी अकाउंट डेबिट टू परचेजेस, अमाउंट देख लो कितना है 2000। नेक्स्ट लास्ट आइटम, व्हाट हैज गिवन लास्ट ट्रांजेक्शन, गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल। अपने घरों में कई बार फ्री सैंपल देने के लिए आते हैं ना कई बार सेल्समैन, क्या पर्पज होता है उस फ्री सैंपल का? एडवर्टाइजमेंट। Now there are two accounts. One is advertisement, another is purchase. Advertisement is also expense and purchase is also expense. Same, जो यहाँ पर अपने follow किया, वो यहाँ follow किया. Advertisement our expense debit and purchase decreased. जो पहले expense माना था, वो अब decrease. Decrease है तो credit. So entry advertisement account debit. Two purchases, amount rupees 4000 or 4000. जल्दी से करो। हाँ तो टोटल तो बराबर ही आएगा डेबिट क्रेडिट दोनों का। सबने कर लिया क्या, ये किसी का बाकी है? अरे पीछे और भी पूछ लो, दूसरे जो बच्चे हैं सबका हो गया क्या, तो फिर आगे पढ़ाएं। गर्ल्स सबका हो गया क्वेश्चन? गिव मी आंसर यस और नो, हैव यू कंप्लीटेड? नेक्स्ट अब ये लिखना है, इसको कल मैं एक्सप्लेन करूंगा पहले। एक्सीडेंटल लॉसेस क्या क्या कह रहे हो? नहीं एंट्री समझाना। एक्सीडेंटल लॉसेस, एक्सीडेंटल लॉसेस मींस लॉस, लॉस ऑफ गुड्स, लॉस ऑफ असेट्स ड्यू टू एनी एक्सीडेंट। एक्सीडेंट में बी फ्लड, फायर और थेफ्ट। देयर में बी लॉस ड्यू टू थेफ्ट, ड्यू टू फायर, ड्यू टू फ्लड, यानी इनमें से किसी के भी कारण कोई लॉस हो सकता है, तब क्या करते हैं? फर्स्ट गुड्स डेस्ट्रॉयड बाय फायर, व्हेन देयर इज एक्सीडेंटल लॉसेस, देन देयर इज टू अकाउंट, वन इज लॉस बाय फायर अकाउंट, फायर और फ्लड और थेफ्ट लॉस, कौन सा अकाउंट है लॉस होता है? लॉस इज नॉमिनल पर्सनल और रियल, नॉमिनल। एंड नॉमिनल अकाउंट रूल सेज डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस, क्लियर? देन इट इज नॉमिनल अकाउंट शुड बी डेबिट, एंड देयर मे बी लॉस ऑफ गुड्स। गुड्स का लॉस होने का मतलब परचेजेस, there may be loss of machinery, machinery is our real account, cash is our real account, real, real or goods yani nominal,
when there is loss of goods destroyed by fire, goods will decrease from our godown or increase. Another point, earlier nominal account, purchase account is debited because there was expense. एक्सपेंस था इसलिए अपन ने उसको डेबिट किया। अब 10,000 रुपए का गुड्स परचेज किया, 3,000 का गुड्स चोरी हो गया, लॉस बाय थेफ्ट। तो गुड्स जो पहले अपन ने डेबिट किया 10,000 में, अब 7,000 का रह गया, 3,000 का कम हो गया गुड्स, तो पहले डेबिट किया तो अब क्या करना पड़ेगा? देन परचेज अकाउंट इशू बी क्रेडिट इफ there is loss of machinery or cash, both are real account. अगर आग लग गई या फ्लड आ गया और एक पूरी मशीन ही पूरी बह के चली गई, तो मशीन अपने पास है या अपने यहां से चली गई? बोझा वटा तो क्या करेंगे? क्रेडिट means loss by fire account or flood account debit or theft account debit टू परचेज, टू मशीनरी और टू कैश, जो भी है। अगर गुड्स का लॉस है तो टू परचेज, मशीन का लॉस है तो टू मशीनरी, और कैश का है तो टू कैश। इज इट क्लियर? हाँ, भाई 10,000 रुपए का गुड परचेज किया, किसको 12,000 में बेचेंगे? अचानक रात को गोडाउन में आग लग गई और 3,000 का माल खराब हो गया, जल गया, तो वो जो पहले अपन ने एक्सपेंस माना था 10,000, अब वो उस एक्सपेंस में से 3,000 तो उसमें कन्वर्ट हो गया लॉस बाय फायर। तो गुड्स के परचेज कितने का रह गया? तो परचेज को अपन को कम करना है, कम करना है तो जिसको डेबिट किया उसको उल्टा कर देंगे, यानी क्रेडिट। ठीक है, हाँ। तो जब अपन ने परचेज किया था, गुड्स लेकर आए कहीं से, तो अपन ने क्या किया था? डेबिट। अब कम करेंगे तो क्या करना पड़ेगा? उल्टा, क्रेडिट। ठीक, अब कल पढ़ाऊंगा इसके आगे, जहां पर इंश्योरेंस। ओके, ओके।